हेलो बच्चों। तो चलो हम शॉपिंग करने चलते हैं आज हमारी थार से। तो देखो बच्चों, आज हम शॉपिंग करके लाएंगे। चलो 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 चलो। ओह, ये क्या है? इतनी सारी गाड़ियाँ क्यों खड़ी हुई है रोड पर? चलो चलो देखेंगे हम। ओह, इतनी सारी गाड़ियाँ। ओह, ये क्या? ये तो एक्सीडेंट हो गया दोस्तों। ओह, ये तो बहुत टाइम लगने वाला है और मुझे घर भी जाना है जल्दी से। बच्चों, अब तो कुछ करना पड़ेगा। ओह, इसके अलावा कोई रास्ता भी नहीं है हमारा। चलो चलो देखते हैं, किसी को फ़ोन लगाते हैं, पुलिस को, और वो आएगी कार और वो निकालेगी। चलो चलो देखेंगे दोस्तों। ओह अच्छा, ये आ रही है, ये निकालेगी। चलो अच्छी बात है हमारे लिए, हम जल्दी शॉपिंग के लिए निकलेंगे। चलो चलो दोस्तों, देख लेते हैं हम क्या होने वाला है अब यहाँ पर। ओह, ये किसे निकालेगी? मुझे भी देखना है। बच्चों, आपको भी देखना है, देखते रहिए। ओह, ये क्या हो रहा है? ओह वाह, वो दोस्तों कितनी बड़ी लाइन लगी हुई है। ओह, ये शायद ऊपर उठाएगी इसको। ओह वाह, कितना अच्छा है दोस्तों। आपको कैसा लग रहा है? ओह वाह, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है। देखो देखो देखो, ओह ये गजब, इसको साइड में रख दिया। ओह, अब ऐसे भी शायद मुझे ट्रैक्टर को भी ऐसे ही उठाएंगे वो। वाह, ये तो बहुत अच्छा है। ओह, ये तो बहुत ही अच्छा है। ओह देखो देखो, तो ट्रैक्टर भी उठाएगी अब वो। देखते हैं दोस्तों। ओ देखो देखो देखो, ओ वाह, ये ट्रैक्टर क्या उठ रहा है? वाह, कितना अच्छा है ये। देखो देखो, तो इसको भी वहीं पर रखेगी ये। वाह, ये तो बहुत अच्छी मशीन है। ये तो बहुत अच्छे है, ये तो हमारा काम बहुत आसान कर दिया ये मशीन ने। चलो चलो निकलेंगे हम शॉपिंग के लिए, फटाफट गाड़ी ऑन बढ़ेगी अब। वाह, ये तो बहुत अच्छा हुआ है। ओ, ये येलो कलर की कार चली। वाह, मज़ा आएगा दोस्तों। ओ ब्लैक कलर की कार भी चल दी है और हम भी अब जल्दी ही चलने वाले हैं। ये ट्रक फटाफट निकल जाए, उसके बाद हम भी निकलेंगे दोस्तों। ये वाह, हम चले हमारी शॉपिंग करने। ना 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 ना, ये चले हमारी शॉपिंग करने। वाह, आज हम शॉपिंग करके लाते हैं जल्दी से। बस ये आने ही वाली है दुकान ये। दोस्तों, दुकान नहीं, आज तो हम पेड़ में से तोड़ेंगे डायरेक्ट। देखो दोस्तों, आपने देखा है पेड़ में से तोड़ने में कितना मज़ा आता है? वाह, ये देखो कितने छोटे छोटे हैं ये। और हम इन्हें रख लेंगे हमारी गाड़ी के पीछे। वाह, बहुत मज़ा आ रहा है दोस्तों। इन्हें भी हम रख लेंगे हमारी गाड़ी के पीछे। हमारी डिक्की को फुल भर लेते हैं, उसके बाद हम वापस चलेंगे घर। चलो चलो दोस्तों, जल्दी से हम रख लेते हैं इन्हें। ओह वाह, ओह कितने अच्छे अच्छे हैं इसमें टमाटर। देखो, आप भी खाते हो दोस्तों टमाटर? मुझे तो बहुत पसंद है। ये देखो कितने छोटे छोटे टमाटर है। वाह, बहुत मज़ा आ रहा है इन्हें तोड़ने में। दोस्तों, हमारी डिक्की फुल हो गई है। चलो चलो चलते हैं अब हम। चलो दोस्तों, इसको रख लेते हैं, उसके बाद अब हम घर के लिए निकलेंगे। चलो चलो चलो। वाह, ये चल दिए अब हम। अब तो कुछ ट्रैफिक नहीं आएगा ना दोस्तों? ट्रैफिक आना भी नहीं चाहिए, नहीं तो हम बहुत लेट हो जाएंगे घर जाने में। ओ वाह, नहीं है कुछ भी, बिल्कुल साफ रास्ता है। चलो चलो चलो। ओ, हमारा घर भी आ गया दोस्तों। वाह, चलो, हमारा काम आसान हुआ, नहीं तो बड़ी दिक्कत भी हो सकती थी आज। ओ, ये पहुंच गए हम हमारे घर। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।